डॉक्टर साहब 2 दिन से मेरा भाई को बहुत ठंड है, सब कुछ करके देख लिया फिर भी ठंड नहीं उतर रहा है। नहीं उतर रहा है? नहीं उतर रहा। तो दवाई लिखना बेकार है। फाड़ो ये लो, सुबह शाम पिलाना, ठंड उतर जाएगा। चलो भाई लो। अरे भाई कपड़ा पहनले, बहुत ठंड है। ठंड अरे कपड़ा पहले ना भाई। ठंड नहीं है। अरे भाई कपड़ा तो पहन ले।